बारिश शुरू हो चुकी थी। बिल्ली माँ अपने बच्चों को बचाने की कोशिश कर रही थी। उसके पास न छत थी न खाना। बारिश तेज होती गई। माँ भीगती रही, बच्चों को अपनी गोद में छिपाई रखी। बिल्ली माँ ने उन्हें अपनी गोदी में ही लेकर सुला दिया। अगली सुबह माँ फिर कुछ ढूंढने निकली। तभी एक बड़ी चिड़िया आई। चुपचाप उसने खाना नीचे गिरा दिया और एक बड़ा सा घोंसला। बिल्ली माँ दौड़कर बच्चों के पास गई। बिल्ली माँ ने खुद कुछ नहीं खाया, सब बच्चों को खिलाया और उस घोंसले में अपने बच्चों को रख दिया। अब बच्चे मुस्कुरा रहे थे और माँ भी।